अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। मौसम की तब्दीली जब सर्दियों की तरफ बढ़ने लगती है तो नज़ला ज़ुकाम और खांसी की तकलीफ़ हर फर्द, खा बच्चे हों या बड़े हों या बुज़ुर्ग हों, सभी को घेर लेती है। यहाँ पर एक नुस्खा नज़ला ज़ुकाम के लिए बताया जा रहा है। 25 ग्राम लौंग को मिक्सी में डालकर पाउडर बना लें। लौंग के इस पाउडर में 50 ग्राम शहद मिला लें। ये एक माजून बन जाएगा। बच्चों को दिन में 3 दफ़ा चौथाई हिस्सा चाय का चम्मच खिलाएं गर्म दूध के साथ, और बड़े दिन में 3 दफ़ा आधा चाय का चम्मच खाएं गर्म दूध के साथ। 3 दिन के इस्तेमाल से नज़ला ज़ुकाम और खांसी गायब हो जाएगी।